अस्सलाम वालेकुम। किसी भाई को प्रेग्नेंट और बच्चे वाली बकरी में इंटरेस्ट है तो मोहम्मद गोट फार्म पर संपर्क करें। एक से बढ़कर एक क्वालिटी में माल आया अभी। बकरी भेड़ कोई भी बकरे जो भी आपको चाहिए तो अवेलेबल मिलेगा। ये देखो अच्छी क्वालिटी में बकरी आई हुई है। नंबर इसके अंदर दे दिया जाएगा, फिर एक बार सुन लो आप। 87 69 46 30। हाँ जी, 87 69 47 82 30। हाँ जी, 82 30। ये देखो मेल फीमेल कुछ भी चाहिए सब अवेलेबल मिलेगा आपको। तुरंत आके माल ले लो, ऑर्डर देने की जरूरत नहीं है, माल खड़ा मिलेगा आपको। उस दिन आओगे उस दिन माल लोड करवा देंगे। ये देखो एक से बढ़कर एक। ये देखो तो उससे प्लस का ऊपर कुर्बानी का माल भी लेना है तो मिल जाएगा। पालने वाले बच्चे लेना है, बच्चे भी हमारे पास खड़े हैं।